तो गाइस स्पीकर ढूंढ रहे हो, आ जाओ दिला दूंगा। छोटा स्पीकर ढूंढ रहे हो, उसको भी दिला दूंगा। और 200 वॉट का ढूंढ रहे हो तो चलो वो भी दिला दूंगा। तो ये लेके आ चुका हूं आप सभी के बीच में एक धमाकेदार स्पीकर, 12 इंची का 200 वॉट का स्पीकर। देख सकते हैं आपको स्पीकर इंडियन स्पीकर है, क्वालिटी आप देखिए। और सबसे कम रेट पर आपको ये स्पीकर मिल जाता है, क्वालिटी काफी जबरदस्त होने वाली है। करना क्या है, नंबर पर दिए हुए कॉल करनी है या फिर हमें मैसेज करना है इंस्टाग्राम पर। इस यूट्यूब पर देख रहे हो तो यूट्यूब पे आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, आपको इसका प्राइस मिल जाएगा। तो वीडियो को इतना ही यहीं पर रखते हैं, लाइक शेयर जरूर करें, धन्यवाद।